it's a great destination and dear my friends, ये मानिला क्षेत्र है उत्तराखंड का। और देखिए आप ये ब्यूटी देखिए, व्हाट इज द ब्यूटी ऑफ दिस प्लेस। चारों तरफ ये सारे जंगल है और आप देख रहे हैं यहाँ पे चीड़ है और बांझ है। और ये देखिए अभी एक बहुत बढ़िया डेस्टिनेशन है घूमने के लिए। आप यहाँ आकर के कुछ समय प्रकृति की गोद में रहिए, प्रकृति के साथ एंजॉय कीजिए और मजे लीजिए प्रकृति के। देखिए कितना जबरदस्त डेस्टिनेशन है। यू कैन सी ये बहुत ही जबरदस्त एरिया है और आप देख सकते हैं। मैं आपको ये दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं उमेश लक्षौरा और ये देखिए कितना बढ़िया डेस्टिनेशन है। और ये हम बहुत जल्दी पहुंचने वाले हैं। जस्ट सामने मैनला देवी मंदिर है। ये तल्ला मैनला देवी मंदिर है और यहाँ काफी पूज्य देवी है यहाँ की। और लोग यहाँ दूर दूर से आते हैं आशीर्वाद लेने, अपने सपनों को पूरा करने के लिए आशीर्वाद लेने आते हैं माँ का। और बहुत प्राचीन मंदिर है, आज का नहीं, बहुत ही प्राचीन मंदिर है। और ये आप देख सकते हैं आप यहाँ से। एंड ये रामनगर से हार्डली 72 किलोमीटर है कॉर्बेट से। और आप देख सकते हैं दिस इज वेरी ब्यूटीफुल प्लेस। यहाँ आप ओक देख सकते हैं, देखिए बांझ चीड़ आप इज व्हाट अ ब्यूटी यू कैन सी। लुक एट दिस। एक साइड देवदार, ये देखिए देवदार एक साइड और एक साइड को बांझ है। देखिए बहुत ही जबरदस्त ब्यूटीफुल डेस्टिनेशन है आप लोगों के लिए। एंड आइए जरा अपनी टफ लाइफ, जो आपकी रूटीन लाइफ है, जहां आप रट में जहां लगे हुए हैं टू मेक मनी एंड लूजिंग योर हेल्थ, आई थिंक सो। एंड यहाँ देखिए कुछ समय के लिए आप आइए, अपनी हेल्थ बनाइए और एंजॉय कीजिए नेचर के साथ राइट नाउ। एंड आई डू अपील टू ऑल ऑफ यू जो वीडियो देख रहे हैं, और मेरा आपसे अपील कर रहा हूँ आपसे कि जस्ट कम टू देयर एंड लुक एंड कम टू नियर टू द नेचर राइट नाउ। एंड ये देखिए कितना ब्यूटीफुल डेस्टिनेशन है। व्हाट अ ड्राइव, यू कैन एंजॉय ए ओपन जीप ड्राइव हियर राइट नाउ। आप देख सकते हैं बहुत जबरदस्त ड्राइव ओपन जीप में। यदि आप इसमें ड्राइव लेंगे तो आप ये डेस्टिनेशन आई थिंक सो आपको बहुत ही रेयर में मिलेगा, कहीं भी आप चले जाइएगा राइट नाउ। ये देखिए कितना प्यारा रोड है, जबरदस्त है ना। और ये देखिए आप ये देखिए एक तरफ चीड़ है और एक तरफ ओक है, देवदार का वृक्ष है। पता आपको ये देवदार का वृक्ष बहुत खूबसूरत। और ये हिमालय व्यू मैं आपको दिखाना चाहूंगा थोड़ा सा इसमें। एंड यहाँ से बहुत ही बड़ी रेंज हिमालय की आप देख सकते हैं। इट्स पंचाचूरी पीक दिखाई दे रहा है सामने। और ये पूरा चाइना नेपाल का बॉर्डर है। और ये देखिए अभी थोड़ा सा बीच में यहाँ पे काफी पेड़ है, पेड़ की वजह से हो सकता है आपको इतना क्लियर नहीं आ रहा हो। और मैं आपको आगे फर्दर दिखाऊंगा एक वहां पे जाकर के किस तरह से यहाँ पे पूरा हिमालय की इतनी बड़ी रेंज आई थिंक कहीं से नहीं दिखाई देती है ना। और ये देखिए कितना बढ़िया डेस्टिनेशन है ये। यहाँ पर आप मेडिटेशन कर सकते हैं, प्रकृति के करीब आ सकते हैं, थोड़ा आउट ऑफ दी जहाँ आप हेल्थ चैलेंजेस फेस कर रहे हैं या आपको स्ट्रेस लेवल है किसी तरह से कि उसमें, तो आप यहाँ आएंगे कुछ समय के लिए तो जस्ट यू विल फॉरगेट, सब कुछ भूल जाएंगे आप। अपने पीछे जो भी रहा है उसको पीछे भूल छोड़ देंगे आप और यहाँ एंजॉय करेंगे अपनी लाइफ को। अभी थोड़ी कट रही है। तो आप ये सब्जी खुद बना रहे हैं अभी, कैसा लग रहा है आपको ये बनाते हुए? बहुत ही बढ़िया। ये फार्म फ्रेश राई लाई और इसमें 2-3 तरह की मिली हुई है। हरी सब्जी तो जान है, हरी सब्जियाँ पहाड़ों की, वो भी एकदम फ्रेश, सीधा फार्म से उठाया काटा और भुना, एकदम सुपर हेल्दी ऑर्गेनिक। कम से कम एक दिन तो अच्छा खाना खाओ।